आज हमने रिपेयर किया है एक ये TCL का टीवी, आप देख सकते हो ये इसका बोर्ड है एंड इसका जो मॉडल नंबर है वो है 32S5200। इसके अंदर जो प्रॉब्लम थी वो थी साउंड की। अगर हम इसके आईसी की बात करें तो आईसी का नंबर अगर आप देख पा रहे हैं तो D82587D, यानी ये एक क्लास डी आईसी है। एंड इसके बाद इसकी ये जो काम करने का जो इसका तरीका होता है, ये एक डिजिटल आईसी है, तो ये सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक पर ये काम करती है। एंड यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो हमने इसको जब रिपेयर किया तो रिपेयर करने के लिए इसके अंदर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये 2 एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस लगी हैं। मैं कोशिश करता हूँ अगर आपको थोड़ा सा और पास से दिखा पाऊँ तो ये आप देख सकते हो ये 2 एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस लगी हुई हैं। इन रेजिस्टेंस के थ्रू हमने क्या किया है कि 3.3 वोल्ट और ये जो 2 एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस है ये 1K की हैं, तो इनके साथ मिल करके 1K का जो रेजिस्टेंस है उसके थ्रू 3.3 वोल्ट सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक को यहाँ से मिल रहा है। क्योंकि आईसी में प्रोसेसर की तरफ से सीरियल डेटा और सीरियल क्लॉक का सिग्नल तो आ रहा था लेकिन वोल्टेज नहीं आ रहा था, तो उसको हमने यहाँ पर 1K का रेजिस्टेंस लगा करके ओके किया है कुछ इस तरीके से। बाकी पूरी आईसी का कॉन्फ़िगरेशन डेटा शीट आपको गूगल पे मिल जाएगा, आप उसको ओपन करके सारी चीज़ें देख सकते हैं। फिर भी आपका कोई डाउट या सजेशन रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।